अच्छा तो नाज़रीन, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि फ्यूल पंप लगाने का तरीका। अक्सर लोगों को से मिस्टेक हो जाती है, या जो काम सीखने वाले लड़के होते हैं उनसे मिस्टेक हो जाती है, या जो लोग खुद चेंज करना चाहते हैं उनसे भी गलती हो जाती है। तो ये गलत लगाने से आगे से ये ख़राब हो जाता है। एक होता है इलेक्ट्रिक फ्यूल पंप, एक होता है ये वैक्यूम वाला फ्यूल पंप। इसका काम होता है इंजन घूमने से आगे खींचना, और जो इलेक्ट्रिक फ्यूल पंप होता है इलेक्ट्रॉनिक वाला, वो करंट से आगे फ्यूल फेंकता है इलेक्ट्रॉनिक EFI गाड़ियों में, इंजनों में लगा होता है। तो जो एक होता है डीजल पंप, तो डीजल पंप जो होता है वो डीजल इंजन में लगा होता है, उसके साथ जो उसका डीजल पंप होता है वही खींचता है। तो जो इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियाँ EFI इलेक्ट्रिक, उनमें मोटर लगी होती है पीछे टैंकी में। तो अब इसको लगाने का क्या तरीका है, सबसे पहले हम इसको लगा लेते हैं सिलिकॉन वगैरह। अच्छा तो ये वजह क्या बनी कि हम इसको रिप्लेस क्यों कर रहे हैं। रिप्लेस करने की ये वजह बनी कि ये गाड़ी आगे फ्यूल देना छोड़ दिया था। यहाँ तक ये इसका जो फ़िल्टर लगा हुआ है, इस पाइप में खींचने से पेट्रोल आ रहा था, और आगे जो है फ्यूल पंप से आगे जो है यहाँ पाइप आता है उसमें पेट्रोल नहीं जा रहा था। तो जिस वजह से हम इसको चेंज कर रहे हैं। तो गाड़ी रास्ते में बार बार बंद हो जाती थी। तो इसको सिलिकॉन लगा लें। सिलिकॉन जब भी यूज़ करें ग्रे यूज़ करें, अच्छे वाली। तो ये देखें, ये वाली ग्रे सिलिकॉन यूज़ करें जब भी यूज़ करें। और जेन ये साथ में ये भी इसकी जो होती है पैकिंग, तो ये भी होती है, ये अभी नहीं निकली हुई। तो इसके 2 जेन होते हैं ऊपर नीचे, वो भी साथ में लगा के लगानी है। तो ये अभी देख लें कि लगाने का जो ख़ास बात है वो सिर्फ उसको लगाना कैसे है, वो उस जगह में जब मैं लगाऊंगा तो आपको दिखाता हूँ। अच्छा, ये सिलिकॉन इस तरह से कुछ सिलिकॉन लगा लेनी है, ठीक है। तो लगाने का तरीका ये है, ये देखें आगे से ऊपर करें। देखें ये मैं यहाँ पर इसको डालूंगा ना, तो थोड़ा नज़दीक करके इस तरह से ये जगह दिखाएं। अच्छा, ये मैं यहाँ पर डालूंगा। बाद लोग ऐसा करते हैं या नीचे से तरफ करके डाल देते हैं। ये जो कैम की नीचे से चला जाता है, जो आगे इसकी गोट होती है, तो आपने इसको ऐसे डालना है कि ये कैम के ऊपर से तरफ से जाए। ये देखें ऐसे, ये ऊपर, और आपने इसको आराम से बैठाना है। ये ना हो कि ये ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ। अभी देखें मैं इसके बोर्ड लगाऊँगा और आराम से इसको मैं बिठाने की कोशिश करूँगा। और ये 2 बोल्ट हैं इसके 12 नंबर के। तो ये सुजुकी बुलान, सुजुकी रावी, सुजुकी मेरान, इन सब का तरीका एक जैसे है। सुजुकी आल्टो, बाज़ आल्टो ऐसी हैं जिनका टैंकी में लगा होता है इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल पंप। ये चलो, अच्छा ये देखें, इसको आपने ऐसे हाथ से दबा के बिल्कुल बिठाना है साथ ना। जब ये आगे नीचे कैम की नीचे की तरफ से गया होगा तो ये ख़राब होगा, ठीक है। फिर आगे से वो टेढ़ा हो जाएगा राड इसका, तो जिससे ये काम भी छोड़ देगा और आपका नुकसान भी हो जाएगा। ये देखें, अभी इसको मैं आराम से इसे टाइट करूँगा तो ये नीचे बैठ जाएगा बिल्कुल, ताकि आराम से हाथ से देखें दोनों तरफ से ये बैठ गया। तो कुछ ये तरीका है इसका। बोल्ट इसके टाइट कर दें, इसको फिर पाइप वगैरह लगा दें। कोई बात समझ ना आए तो कमेंट बॉक्स में पूछें, चलें कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब देने की।